हेलो मिस्टर सुभाष जी, आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। सुभाष जी, आपका फोन का घंटी बहुत अधिक समय से बज रहा है, प्लीज फोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर सुभाष, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। सुभाष भाई, आपके चाहने वाले बार बार फोन कर रहे हैं। मिस्टर सुभाष, आपके पास 2-3 मिनट का समय हो तो प्लीज फोन उठा लीजिए ना। प्लीज पिक अप द कॉल मिस्टर सुभाष, आपका फोन बज रहा है।